कभी कभी सच में लगता है कि हम जिंदा तो हैं लेकिन जी नहीं रहे। ना कोई एक्साइटमेंट बची है, ना खुशी का एहसास, बस रोज का वही रूटीन। सुबह उठो, काम करो, थक जाओ और फिर वही कल का इंतजार। मंजिल कहीं दिखाई नहीं देती और रास्ते में ऐसा कोई मोड़ भी नहीं मिलता जहां थोड़ी देर रुककर खुद को महसूस कर सकें। सब कुछ बस चल रहा है बिना किसी मकसद के, बिना किसी मतलब के, और हम उस सफर में सिर्फ ऐसे किरदार बनकर रह गए हैं जो अपनी ही कहानी में खो गए हैं। जिनका दिल तो बहुत कुछ महसूस करता है, पर जिंदगी अब वैसी नहीं लगती जैसे कभी सपनों में सोचा था।